भाई साहब मत याद दिलाओ यार। उसके साथ में वो उबली हुई छल्ली मिलती थी। हाँ, वो दोने में उसमें लाल चटनी डलती थी। ओ भाई साहब मतलब मैंने इतनी छल्ली खाई। आई हैड स्टमक एक फॉर 5 days स्ट्रेट। बारिश हो रही थी, अब बारिश में भूख भी लगती है। एक दिन पैसे मिल गए 20 रुपए तो मैंने सब सिर्फ छल्ली पे उड़ा दिया, मतलब और कुछ किया ही नहीं उससे। भस्म कर दिए भी। खत्म कर दिया एक बार। छल्ली पता भी है किसी को क्या होता है? आजकल सारे कॉर्न मिक्स खाने वाले लोग हैं। It's corn. Boiled corn, not with butter, Boiled corn. not with butter.